अस्सलाम वालेकुम। तो आज की हमारी वीडियो है लेज़रजेट 600M602 के बारे में। इसमें हम आपको बताएंगे कि इसका पावर बोर्ड कैसे ओपन कर सकते हैं। पावर सप्लाई अगर आपकी 110 से 220 पे लग गई है तो उसको आप कैसे ओपन कर सकते हैं और हमारे से रिपेयर करवा सकते हैं। इसके दो नट्स होते हैं ऊपर वाले कवर के, इसका टॉप होता है, चार पेजेस ऊपर होते हैं तो इसकी पूरी टॉप ओपन हो जाती है। फिर इसका एक लॉक होता है साइड पे, जिसको आप उतारते हैं, ये आपका पूरा टॉप ऐसे करके उतर जाता है। ये इसको इंजेक्शन यहाँ से इसको ओपन करेंगे, बैक से इसका 4 मीटर खोलेंगे, छः 601, 602, 603 और 604 और 605 का भी बोर्ड और 980 का ओपन होता है। अस्सलाम। ये कौन सा? 602 602। अच्छा, वो पावर सप्लाइयाँ उड़ गई हैं दोनों की, ये सारी इकट्ठी है। अच्छा, खुलवा रहा हूँ। मैं कह रहा 220 में लगी हैं। ये एक यहाँ से कवर खोलेगा और एक ये ठीक एक कवर यहाँ से खोलेगा। ये ट्रे भी आप निकाल देंगे इसकी, ये देख सकते हैं। अभी साइड कवर भी यहाँ से इजीली 2 लॉक्स होते हैं, उसके बाद ये प्रिंटर खुल जाता है आपको। फिर पावर सप्लाई ये इसके अंदर लगी होती है। यहाँ पे आपके पेजेस नज़र आ रहे हैं आपको, एक ये पेज होता है, एक आगे पेज होता है। ये पूरी सप्लाई आपकी खुल जाती है, बिल्कुल सीधी लाइन में ये पेज होता है। यहाँ से आपने इसका कनेक्टर वगैरह खोलना है, एक ये कनेक्टर है, एक ये और ये तीसरा, ये बोर्ड में लगे होते हैं। 3 कनेक्टर आपने यहाँ से खोलने होते हैं। फिर ये पावर सप्लाई के स्क्रूज होते हैं, ये आपने ओपन करने होते हैं। ये आपका फ्रीजर होता है, इसको भी आप निकाल लेते हैं। पावर सप्लाई के सारे पेज होते हैं। देखिए, ये हमने सारे पेज यहाँ से ओपन कर लिए एक साइड से। अब इसके हम दूसरी साइड से जो पेज लगे हुए हैं, ये 3 यहाँ पे लगे हुए हैं, ये ओपन करेंगे। देखते हैं, ये किसका लॉक है, ये यहाँ से पुश करेंगे और देखिए हमारा पार्ट बाहर आ गया। इसके बाद ये सब पावर सप्लाई का जैक है, ये भी पावर सप्लाई का जैक है फ्रीजर का। ये इसके सारे चेक हैं। इसके बाद ये सप्लाई बाहर आ जाएगी।
उस साइड से 3 जैक होते हैं जो मैं ऑलरेडी ओपन कर लिए हैं, बाकी ये जैक्स हैं। ये देखिए यहाँ से ऊपर करेंगे और ये जैक हमारे ऐसे स्लाइड होके बाहर आ जाएंगे। दूसरी साइड से इसके 3 जैक थे पावर सप्लाई के जो हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। यहीं से आप रिमूव कर सकते हैं। नीचे आपको ये जैक नजर आ रहे हैं, सारे जैक बाहर निकल आएंगे। ये हमारा पावर बोर्ड जो है ये बाहर निकल रहा है। ये देखिए, ये भी फिलहाल एक जैक है यहाँ पे, ये भी निकलेगा। प्याज से बस आपने निकालने हैं सारे, प्याज से कोई जैक ना निकल सके। ये देखें जी हमारी पावर बोर्ड है, ये रिपेयर हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।